देखें, 15 शाबान के रोज़े की अहादीस में बहुत ज़्यादा फजीलत आई है। सही मुस्लिम में मौजूद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से पूछा कि क्या तुमने इस महीने के सुर्रा यानी मिड ऑफ द मंथ का रोज़ा रखा है? तो उन्होंने कहा, नहीं या रसूलल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर अब शवाल के महीने में 2 रोज़े रखना तुम। तो 15 शाबान के रोज़े की फजीलत अमूमी